हेलो नमस्कार दोस्तों, सभी का स्वागत है हमारे आरजी टेक्निकल बॉय यूट्यूब चैनल में। सोमनाथ आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने फ़ोन से अलग अलग तरह तरह की आवाज़ें निकाल सकते हैं। आप मान लीजिए कहीं समुद्र किनारे के जो बीच होता है वहाँ की निकालना चाहते हैं आप, जैसे आग जलती है तो उसकी आवाज़ निकाल सकते हैं, या पानी कहीं से गिरता है उसकी आप आवाज़ें निकाल सकते हैं, तूफान की आवाज़ निकाल सकते हैं, चिड़ियों की आवाज़ निकाल सकते हैं, और जो शाम के जो रात में आवाज़ आती है वो भी आप निकाल सकते हैं। ये सब आप आवाज़ें निकाल सकते हैं अपने फ़ोन से। तो ये सब मैं भी आपको अपने फ़ोन के स्क्रीन पर दिखा देता हूँ कि कौन कौन सी आवाज़ें हैं और कहाँ कैसे कैसे ये निकलती हैं। तो वो सब अभी एक एप्लीकेशन के जरिए होगा। तो चलिए मैं आपको एक एप्लीकेशन बताऊंगा कौन सा है, और उसे आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा अपने फ़ोन में, और जिसके जरिए आप ये कर सकते हैं। और अगर आप इन्हें कहीं और भी यूज़ करना चाहते हैं, मान लीजिए कोई वीडियो आप बना रहे हैं, व्लॉग वीडियो बना रहे हैं या फिर कोई फनी वीडियो बना रहे हैं, तो उनमें भी आप इन्हें ले सकते हैं। ये आवाज़ें जो आप वो रिकॉर्ड करके आप अपने उनमें यूज कर सकते हैं। तो आपको मैं अभी बताऊँगा फ़ोन के स्क्रीन पर कि किस प्रकार से आपने यूज कर सकते हैं। तो ये सब मैं आपको अभी स्टेप बाय स्टेप बताऊँगा। तो चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं, ले चलता हूँ अपने फ़ोन के स्क्रीन पे, वहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। और हमसे अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लीजिएगा सब्सक्राइब और बेल आइकन कर देना प्रेस, कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। सो फ्रेंड्स, मैं अपने फ़ोन की स्क्रीन पर यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ कि किस प्रकार से आप तरह तरह की आवाज़ें निकाल सकते हैं अपने फ़ोन से। तो अभी आपको एक एप्लीकेशन की जरूरत लगेगी और इस एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ से इंस्टॉल कर लीजिएगा। तो चलिए मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद ये सिंपली ओपन हो जाता है। इसमें आपको कहीं पे कुछ भी नहीं करना है, कोई वेरीफाई नहीं करना है, सिंपली ओपन हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर भी आपको जो भी आवाज़ निकालनी है तो यहाँ पर आप उस पर क्लिक कर दीजिएगा। तो जैसे कि मैं यहाँ पे अभी निकालता हूँ, वाटर पे आ जाता हूँ। तो आप देख सकते हैं जैसे कि हमने इस पर क्लिक किया, यहाँ से हमारे जो वाटर की आवाज़ है वो निकलने लगी। तो यहाँ से आप इसका वॉल्यूम बढ़ा घटा सकते हैं, ठीक है। तो अभी मैं आग वाला करके दिखाता हूँ। तो अभी आपको जैसे मैंने दिखा दिया आग वाला भी होगा रात का। तो आप देख सकते हैं रात की भी निकल गई। और अभी मैं बारिश की निकाल देता हूँ, ये देख लीजिए, बिल्कुल जैसे लगता है बारिश हो रही होगी। और हवा की दिखा दूँ, ये तूफान की है, ये तूफान की हो गई, ये हल्की हवा की हो गई। और यहाँ पे देख लीजिए बर्ड्स की, पक्षियों की आवाज़ें। तो यहाँ से आप ये सब करते तो बीच की साइड की दिखा देता हूँ। ये देख लीजिए जैसे कि हमें बीच पे मिल जाती हैं आवाज़ें, ऐसी आती हैं हमें। तो ये सब आप कर सकते हैं। और इसके बाद अभी आपको सिंपली पे आपको क्या करना है, अगर जैसे आपको ये वाली आवाज़ जो है पसंद आ गई, ठीक है, तो ये तो आप इसे बैकग्राउंड में आप बजाना भी चाहते हैं और अपना फ़ोन भी चलाना चाहते हैं, तो आपको सिंपली बैक बटन प्रेस करना है। और उसके बाद यहाँ पर येस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। वो येस वाले पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप येस वाले पे क्लिक करते हो तो देख सकते हैं कि अभी जो हमारी ये आवाज़ है वो बज रही है। और अगर आप चाहते हैं कि इस आवाज़ को हमें बंद करना, हम बैक करते हैं एप्लीकेशन को अगर, तो ये आवाज़ हो जाए बंद, तो उसके बाद यहाँ पर आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना। जैसे आप इसे क्लिक करेंगे तो आपको जो आवाज़ पीछे चल रही होगी बैकग्राउंड में इस एप्लीकेशन की, वो हो जाएगी बंद। और सिंपली अगर आपको इसे कहीं अपनी वीडियोज या कहीं पर भी इन्हें शो करना है तो सिंपली आपको कुछ नहीं करना है। आपको यहाँ पे जिस पे जो कि मेरे फ़ोन में वॉइस रिकॉर्डर है, इस पर आपको क्लिक कर देना, अपना जो वॉइस है वो रिकॉर्ड करते जाना है और उसके बाद इसमें आवाज़ को प्ले कर देना है। क्योंकि अगर मैं अभी ऐसे करके दिखाऊंगा तो मेरा नहीं होगा, क्योंकि मेरा जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग पर भी मेरी वॉइस रिकॉर्ड हो रही है और वहाँ पर भी रिकॉर्ड होगी। तो इसलिए दो जगह रिकॉर्ड नहीं कर सकता, एक ही जगह पर रिकॉर्ड कर सकता है। तो इसलिए ये करके आपको नहीं दिखा सकता, बल्कि आप एक बार ट्राई करके देख लीजिएगा। इस 100% होता है। मैंने अभी इससे किया था तो मेरा हुआ है, इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। मैं फेक बिल्कुल भी नहीं बताता हूँ। और फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही, मिलते अगली वीडियो में नई टॉपिक पर वीडियो फिर से लेकर आऊँगा। और फ्रेंड्स अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को लीजिएगा सब्सक्राइब और बेल आइकन कर देना प्रेस, कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके।